हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों आज मैं जो प्रोजेक्ट कर रहा हूँ वो एक मैं 3 वे स्पीकर बना रहा हूँ। इंक्लोज़र मैंने बना दिया है और उसमें ये ट्विटर है, ये मिड रेंज है टोगी साउंड का, और ये वूफर है जो सोनी कंपनी का है। और ट्विटर में मैं ये इस तरह से 2 कैपेसिटर यूज़ करने वाला हूँ जो इस तरह से है, जिसमें मैंने ये माइनस वाले 2 पॉइंट जॉइंट कर दिए हैं और प्लस से मैंने उसमें सप्लाई दिया है। और मिड रेंज में भी मैंने 47 यूप के ये 2 कैपेसिटर जॉइंट कर दिए बीच में से, जिसका माइनस मैंने जॉइंट कर दिया है और प्लस से मैंने स्पीकर में कनेक्ट दिया है, जिससे मिड रेंज को 2.5 यूएफ का कैपेसिटर उसमें मिलेगा। और ऊपर में मैंने कुछ भी नहीं लगाया। दोस्तों ये स्पेशल वूफर है जो सोनी कंपनी का है। आप उसका कौन देख सकते हैं, कितना अच्छा कौन बनाया है उसका, जो स्पेशल कौन है, जो स्पेशल है कौन उसका। और ये 30 वॉट का है और ये उसकी कारीगरी ये है, ये 12 ओम्स का है। ये 12 ओम्स का एक वूफर है दोस्तों। तो मैं उसमें ये 3 वे स्पीकर बनाने वाला हूँ, जिसमें ये मिड ट्विटर और ये वूफर लगाने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं उसका साउंड भी आपको सुनाऊंगा कि उसका साउंड कैसा आता है तीनों का साथ में। उसके बाद मैंने ये इंक्लोज़र उसके लिए बनाया है। और ये इंक्लोज़र में दोस्तों मैंने ऐसा किया है कि ये जो वेंट का साइड है वो मैंने ऊपर लगाया है और ऊपर नीचे आएगा। और ये मैंने मिड के लिए वो आगे का फेस बनाया है और मिड के लिए मैंने स्पेशली उसमें बॉक्स लगाया है। और बॉक्स में आप देख सकते हैं एक मैंने छोटे छोटे हॉल बॉक्स में ये बना दिए हैं, जिससे कोई एयर का कोई प्रॉब्लम नहीं आए मिड रेंज के लिए। ऐसे तो क्लोज़ करते हैं तो अभी चलता है, लेकिन थोड़ा आवाज़ फट जाता है क्लोज़ में, इसलिए बहुत छोटे वाले मैंने हॉल उसके पीछे कर दिए हैं, जिससे कुछ आवाज़ अच्छा आया उसका मिड का। तो इस तरह से ये मैंने पूरा बनाया है, जो यहाँ इस तरह से ये पूरा फिट हो जाएगा। तो दोस्तों बाकी का वीडियो में अभी उसका कनेक्ट करने के बाद स्पीकर का साउंड खुले में कैसा आता है और इंक्लोज़र में कैसा आता है उसका मैं आपको साउंड सुना के बताऊंगा। तो दोस्तों इस तरह से इसका इंक्लोज़र अभी तैयार हो गया है, जो आप देख सकते हैं। इस तरह ऊपर ट्विटर है, बीच में ये मिड रेंज के लिए मैंने बनाया था, दिखाया था, वही है। पीछे से उसका पैक कर दिया है उसको, तो अंदर से इस तरह से उसको बनाया है। और ये उसके अंदर थोड़ा फोम लगा दिया है, आप देख सकते हैं। मिड रेंज के लिए, ट्विटर के लिए है। और ये उसका ऊपर का साइड है। और ये मैंने वेंट के 2 हॉल इसके ऊपर के साइड में लगा दिए हैं। नीचे के साइड में ऊपर आएगा और वेंट के हॉल इसके ऊपर के साइड में मैंने लगाया है, जो आप देख सकते हैं। जिसकी वजह से कुछ मैंने नया किया है। और ऊपर यहाँ पर आएगा। इस तरह से दोस्तों ये पूरा इंक्लोज़र बनाया है, बहुत कम मटेरियल से बनाया है। और उसका मेजरमेंट भी मैं आपको बता देता हूँ कितना है। उसके बाद उसको वाइनल से रैप करने का भी बाकी है। तो दोस्तों यहाँ से यहाँ पर उसका 8.5 इंच है, उसका डीप 8.5 इंच है। और उसका जो वाइड है यहाँ से यहाँ तक वो करीबन 7.25 तक है, करीबन 8 भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ से नीचे से ऊपर तक ये 17.5 इंच है। आप चाहे तो 18 इंच भी रख सकते हैं, मैंने कोई मेजरमेंट नहीं किया, ऐसे ही बना दिया है। और नीचे जो वूफर आएगा वो 5.5 इंच का है। ट्विटर है वो वूफर 5.5 इंच का है। ये
5 इंच का है और ट्विटर 3 इंच का है। दोस्तों मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, जो मैंने ये 3 स्पीकर जो बाहर लगाए हुए हैं, वही 3 स्पीकर मैंने इंक्लोज़र के अंदर लगाए हुए हैं, जो आप देख सकते हैं। तो अभी मैं इंक्लोज़र के बाहर कैसा साउंड आ रहा है और इंक्लोज़र के अंदर लगाने से कैसा साउंड आता है, उसका पूरा डिफरेंस आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों ट्विटर अलग है, कोई बात नहीं है, सेम ट्विटर है, लेकिन इसमें डॉगी साउंड का है और उसमें MGM कंपनी का है। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ट्विटर होता है। तो दोस्तों मैं दोनों का साउंड आपको कंपैरिजन करके आपको सुनाऊंगा कि कैसा आता है, कि इंक्लोज़र में कैसा आता है और बिना इंक्लोज़र से कैसा आता है। ट्विटर मिड रेंज और ऊपर, ये ट्विटर मिड रेंज और वूफर, ये है सेम कैपेसिटर उसमें लगाए हुए हैं। तो मैं अभी उसका साउंड आपको चालू करके सुनाता हूँ। अभी पहले मैं आपको ये बिना इंक्लोज़र वाला साउंड आपको सुनाता हूँ। अभी इंक्लोज़र वाला साउंड सुनाता हूँ। अभी बिना इंक्लोज़र वाला। अभी इंक्लोज़र वाला। अभी बिना इंक्लोज़र वाला सुनाऊंगा। दोस्तों आपने देख लिया पूरा डिफरेंस। इंक्लोज़र में ये सारा लगाते हैं तो साउंड बहुत अच्छा आता है, और बिना इंक्लोज़र से साउंड कैसा आता है वो आपको मैंने दिखा दिया। तो ये वीडियो कैसा लगा मेरा एक्सपेरिमेंट वाला, मुझे कमेंट में ज़रूर लिखना। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो दोस्तों। अभी ऐसा एक दूसरा मैं इंक्लोज़र बनाने वाला हूँ, तो दोनों का साथ वाला, दोनों लेफ्ट और राइट चैनल वाला भी वीडियो में आपको साउंड टेस्ट में सुनाऊँगा।